So this vlog is gonna be. So this vlog. यहाँ पे पार्टी चल रही है और ये लोग जा रहे हैं मुझे छोड़ के, ये सब लोग मुझे छोड़ के जा रहे हैं. This vlog gonna be home alone with me. मजे करूँगी मैं, 3-4 लड़कों को बुलाऊंगी और पार्टी करूँगी तेज. मजाक कर रही हूँ, सबको पता है यार. 10-12 लड़के कहाँ से बुला हुआ है. बाहर में बोल दूँ कोई भी नहीं जाना चाहिए अंदर. I'm home alone. और सुबह के 11:30 हो रहा है. ऑल्दो मेरी नींद तो बहुत जल्दी टूट गई थी, मैं बेड पे पड़ी हुई थी. मैंने सोचा लेट्स डू दिस, लेट्स मेक द वीडियो होम अलोन. तो मैं आज आपको दिखाने वाली हूँ कि मैं घर पे अकेले क्या क्या करने वाली हूँ, मैं क्या क्या करने. Approximately 10 hours later. Honestly 2 बज चुके हैं. मैं दोबारा सो गई थी, मैं उठी हूँ क्योंकि मैं रात को ढंग से सो नहीं पाई थी और अब मैं नहाने जा रही हूँ. मैं बहुत ज़्यादा लेजी हो चुकी हूँ. आई एम नॉट दिस पर्सन. आप सब जानते हो बेस्टीज, आई एम लाइक द मॉर्निंग पर्सन, बट यू नो नहाने चलते हैं प्लीज़. And finally shower done. Now it's time to eat something because it's gonna be my brunch. मैंने सुबह से कुछ नहीं खाया, मैं सो ही रही थी वैसे भी. So we have the momos here. Actually कल मोमोज बने थे घर पे और यहाँ पे मैं तेल गरम करने वाली हूँ और मोमोज को फ्राई करके खाने वाली हूँ. I know lots of you besties are concerned about my diet. ना भी कमेंट करेंगे कि डाइट की नहीं करेंगे, बट एक्चुअली मैंने भी डाइट छोड़ रखी है और मोमोज को कैसे इग्नोर करूँ, मुझसे नहीं हो पाता. इट्स सो हार्ड. बट या मैंने डाइट छोड़ रखी है, मैं कंट्रोल करती हूँ. बिकॉज ऑफ माई ब्रदर्स वेडिंग मैंने डाइट छोड़ दी थी. इतना सारा काम और फिर आपका खाना पीना ऊपर नीचे हो ही जाता है. और भी मेरे कजिन्स भी घर पर आए हुए हैं, तो यार वो हर दिन कुछ नया नया बना के खाएंगे तो मेरा भी तो मन करता है ना. तो यार वो जाने वाले हैं तो उसके बाद मैं डाइट चालू कर दूँगी. होपफुली क्रॉस इट, होपफुली. मेरा तेल गर्म हो चुका है और ये हमारे momos. So my momos are ready. खाते. I know all of you gonna say like सुबह मोमोज कौन खाता है. पहली बात तो 2 बज 2:30-3 बज चुके हैं भाई. और दूसरी बात ये है कि मेरे कुछ ही दिन बाकी है, you know, डाइटिंग करना है फिर से. So yum. By the way, cheers guys. Let me show you the filling. I'm sorry. I'm too lazy to do anything. Like literally anything. 5:30 हो चुके हैं, मैंने अभी तक कुछ नहीं किया है. मैंने वो एक मील खाई थी और मैं बेड पे पड़ी हुई हूँ, स्क्रॉल कर रही हूँ. I have to get ready and I have to make some content today. Yes queen. And I have a meeting. जो कि मैं 6:30 जाने वाली हूँ. उसके बाद आई हैव अ डेट एक्चुअली आफ्टर सो लॉन्ग. इतना टाइम वेस्ट करा ना मैंने आज, लिटरली बहुत टाइम वेस्ट करा है. बिकॉज मैं घर पर अकेली हूँ तो मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है ऐसे सुकून से रहने का. बिना कपड़ों के घूम रही हूँ मैं बेसिकली. सिर्फ चड्डी में पूरे दिन घूम रही थी. आई गेस सब लोग ऐसा करते हैं, मैं भी वही कर रही थी. और मेन बात ये है कि अब मैंने मेकअप तो कर लिया है. इट्स टाइम टू चेंज माई आउटफिट. आई थिंक आई शुड वेयर रेड, यू नो, बिकॉज लाइक फॉर अ डेट रेड इज़ हॉट. सो tada! So this is my red outfit for today. तुम्हें लगता है मेरा डेट इम्प्रेस हो जाएगा? वैसे इम्प्रेस है. ऑल तो मेरी 6:30 मीटिंग भी है, 6:30 मुझे निकलना भी है. सो मैं आप लोगों को अपनी मीटिंग में भी लेके चलूँगी. द फुल OOTD. यस, मेकिंग कॉन्टेंट. अब मैं बाहर जा रही हूँ बिकॉज देयर इज अ मीटिंग आई हैव टू अटेंड. लेट्स गो विथ मी क्वींस, लेट्स गो फॉर द वर्क. मैं बैठी हूँ दीपक की कार में से हाय. और अब हम जा रहे हैं किसी कैफे में कुछ ऐसी प्रमोशन की बात करने के लिए. सो या लेट्स गो. वी आर हियर, वी आर गोइंग. पता नहीं कहाँ. मुझे भूख लग रही है. पहले जाने से पहले मुझे भूख लग रहा है. ऑर्डर कर दिया. मुझे ये खाना है. खाना खाने के बाद बात करूँगी मैं.
मेरे को नहीं खाना यहाँ पे कुछ भी, मुझे मैकडॉनल्ड्स खाना है। मैकडॉनल्ड्स खाने जा रहे हैं हम लोग। Here we go, मैकडॉनल्ड्स। लव मैकडॉनल्ड्स। फ्राइज तो क्या खाएगा? है तुम बिना खाए कैसे? One Mac Puff. एंड ये वन मैक स्पाइसी चिकन एंड वन सॉफ्टी बस। I'm gonna make one video जिसमें मैं मैकडॉनल्ड्स का सारा मेन्यू मंगाऊंगी और we'll have that. Yes, queen. So this is the whole meal. स्ट्रगल क्या ये दीपक खोल पाएगा? मैं तो नहीं खोल सकती भाई। फाइनली दीपक ने कर दिखाया और हम खा रहे नगेट्स, माय ऑल टाइम फेवरेट। आई एम टोटली फुल बट बर्गर खाने का नहीं मजा। कारोबार, ओह माय गॉड, कारोबार मैं फूड से करती हूँ और कुछ लोग अल्कोहल से करते हैं। और मेरी बेटी को भूख लगी है, खाना गर्म हो रहा है। दे रहे 2 सेकेंड दे रहे बेबी। देख के गरम है। सैसी रुको सब्र। So now finally I'm going on a date और I'm not nervous at all, but मैं बहुत टाइम बाद डेट पे जा रही हूँ तो let's see, I'll give you the review. Tell me the second plan. The first plan हमारा डिनर का था जो कि कैंसिल हो गया. Now it's second plan. हंसना नहीं है, बताना है. Second one is like we'll drive, we'll stay somewhere on highway and we'll have something. I'm not hungry at all. Okay, third one, I have a place of mine, then we'll sit and we'll order something. Third one is the very boring. Boring one? Third one is very boring. Okay. I'll go with I don't have an option. I'll go with second one. Okay. Can we switch this light off? Yeah. Don't know I'm where. Like driving. I thought to go to the Moorthal, but Moorthal 2 घंटे दूर है. So we dropped the plan. अभी हम पता नहीं किसी ढाबे के बाहर है and he's coming back. But I'm very stupid saying things. I have left all of my cash. Honestly, I'm bored. Very bored. The best part is being alone at home is like this. You can pee. दरवाजा खोल के. The best. Honestly, I'm not peeing obviously in the shorts. I'm just बता रही हूँ तुम लोगों को. Sure. बेटे, I saw you what you were doing there. तुम्हें मना किया ना? तुम्हें मना किया ना मैंने? हमने कितनी बार मना किया कि तुम्हें डाइनिंग टेबल पे नहीं चढ़ना. सबसे अच्छी बात ये होती है जब आपके पास पेट होता है ना, आपको अकेला फील नहीं होता कभी भी, है ना शशि? काटना नहीं है मम्मा को. आपको कभी भी अकेला फील नहीं होता है. देख लो, नहीं होता ना. काटो नहीं. 12 बज चुके हैं और मैं रेट से आ चुकी हूँ और अब मैं अपना मेकअप उतारूंगी, नाइट रूटीन करके फिर मैं सो जाऊंगी. कल सुबह मम्मा लोग आ रहे हैं, so don't worry. Best me, let me tell you about my date first. The date was like okay-ish, not that great because मैंने पहले मैकडॉनल्ड्स खा लिया था तो मैं तो कहीं गई नहीं. हम लोग ड्राइव पे थे. It was a very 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 long drive. So yeah, date was like okay-ish, not that great. It's fine. ठीक था. I don't know. Maybe I will never see him again. So bad. Please, thank you so much for watching. This is me being home alone.
please do like this video and share this video and do subscribe my YouTube channel. Love you.